इसको ऐसे ठहरा दिया है ताकि इसको पेट्रोल है ना, पेट्रोल डलवाया थोड़ा पेट्रोल नीचे आ जाए क्योंकि महंगाई बहुत ज्यादा है, तो इसलिए हम इसको उठा कर 50 रुपए का डलवाया तो उसने क्या और ये आ रही है उमर भाई की बीवी, पैर काले और मुंह चिट्टा, उमर की बीवी पिट्टा। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वी आर बैक टू द अनदर व्लॉग। उमर भाई अस्सलाम वालेकुम। आज हम बाइक पर न्यू स्टाइल से व्लॉग को स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। और भाई आया हुआ है प्यारी प्यारी खुदी वाले बच्चे आए हुए हैं हमारे पास, और अभी हम जा रहे हैं यार सबसे पहले अकाउंट से पैसे निकाल ले और उसके बाद कुछ खाएंगे पियेंगे और आपको हम दिखाएंगे। तो चलिए फिर पहले अकाउंट से पैसे निकलवाते हैं, सामने शॉप है इसी पैसे की, वहाँ से ये देखें प्यारे प्यारे रस्म से जाते हुए हम। ये मेरी खड़िया है, ये अच्छे दी हुई है, हम बहुत अच्छे बंदे हैं, बहुत अच्छे बंदे हैं। चुप कर बे कुत्ते। उमर भाई क्या हो गया अंदर इसी पैसे से पैसे वो आते हैं। बाकी आज थोड़ी बहुत धूप है और गर्मी भी काफी है, इस टाइम कोई मौसम अच्छा हो जाता है। और ये आ रही है उमर भाई की बीवी, पैर काले और मुंह चिट्टा, उमर की बीवी पिट्टा। जल्दी आओ उमर भाई, जल्दी आओ। और बहन यार लड़की फंसाई है कनाडा की, तो वो भी पैसे करती है, तो पैसे बहुत ज्यादा 5,000 10,000। बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हैं। उमर बहन यार पैसे निकलवा दे, दिखाओ यार 5,000 रुपए, ये चेक करो, बहुत अमीर लोग हैं। अभी हम यहाँ जा रहे हैं मोबाइल की शॉप पे, उमर भाई ने मोबाइल सेट करवाना है। क्या करवाना है? बैच करवाना है, वो पता करते हैं हमसे। हाँ हाँ तू माल यार, पता है तेरे पास गाड़ी है, हम खरीदा है बाइक है, पता करते हैं वो बाइक का कितना खर्चा आता है मोबाइल के ऊपर। शॉप पर हम बोलेंगे, इधर भी उमर भाई की बीवी घूम रही है। 2000 years later हमने इसका मोबाइल भी बेच दिया है, अपना एक्स मैक्स भी बेच दिया है, और सैमसंग का मोबाइल था वो भी बेच दिया है, टेक्नो का मोबाइल था वो भी बेच दिया और हमने ये लिया है। कंट्रोल चेक कर रहे हो अपने भाई का स्वैग, चेक कर रहे हो, ये हमने अपना लिया है जाती 5 करोड़ की गाड़ियाँ क्या करेंगे? ये 5 करोड़ वाली गाड़ी नहीं कुछ काम कर सकती है, हमने अपना एयरप्लेन लिया है। इसको ऐसे ठहरा दिया है ताकि इसको पेट्रोल है ना, पेट्रोल डलवाया थोड़ा पेट्रोल नीचे आ जाए क्योंकि महंगाई बहुत ज्यादा है, फिर इसलिए हम इसको उठा कर 50 रुपए का डलवाया तो उसने क्या थोड़ा टाइम लगेगा नीचे आने में ना, तो फिर हमने इसको इसलिए ना ऐसे कर दिया ताकि थोड़ा सा इसके अंदर पेट्रोल आ जाए, नहीं तो फिर चलेगा नहीं ना। तो चलाना है कि उड़ाना है? हम रोड पे चलाएंगे यार, हम पहले गेम में ऐसा चलाएंगे, दूसरे गेम में थोड़ा स्पीड लगाएंगे। मैं कुछ सही से दिखा दूं, इसका स्वैग चेक करो, स्वैग सफर करो, सही से दिखाता हूँ आपको मैं। हम बैठ के चंद्रयान के पास जाएंगे, चांद पे जाएंगे हम। और ये बाइक भी हमने बेचने वाला है क्योंकि इसके अंदर कोई सीटें, हमने सीटें लगवानी है, वो पायलट बनना है, उसकी थोड़ी ट्रेनिंग लेनी है, उसको भी हमें बेचना ही पड़ेगा ना। बाकी आप बताएं कि आपको हमारा ये एरोप्लेन कैसा लगा है छोटा लेकिन हम दोनों के लिए बहुत है, क्योंकि एक बंदा आगे बैठेगा एक बंदा पीछे बैठेगा। यार हम तो बड़े लोग हैं ना, हमारे छोटा है ना। कौन है ये लोग? फिर चलिए यार बाइक को बेचते हैं, इस बाइक को, तो इसका ना पेट्रोल डलवाते हैं, मजे मजे के पेट्रोल हाईवे कलर के ना। फिर चलिए फिर है, चलिए फिर चले। तो मैंने यहाँ से मजाक शुक्र लगा रहे थे आपके साथ, और बाकी हमने जहाज नहीं लिया, लेकिन ये हमने सारे अपने घर ठहराई हुई हैं, और क्योंकि हम बहुत अमीर है इसलिए हमारे घरों में जगह नहीं है ना, तो इसलिए हमने हम रोड पे ठहराई हुई है गाड़ी। चेक करिए, ये हमारी है, ये हमारी है, सारे हमारे गाड़ी है, ये सारी प्रॉपर्टी हमारी, क्योंकि हमारे पास जगह नहीं है घर में, इसलिए हमने यहाँ पे ठहराई। अच्छा हम इस रास्ते से जा रहे हैं उमर भाई के घर, दोस्त को मिलना है, इसने गक्की पहननी है, चुम्मे शुम्मे लेनी है, तो फिर चेक करते हैं मैं कैसे लेनी है। ये बड़ा कैसे अच्छे हो? अल्लाह का शुक्र है यार, कन्फर्म जन्नती है। भैया दोस्त को मिल गए हैं और इसका थोड़ा बहुत काम है, वो उससे बातें शातें कर रहा है, मुझे कहते कैमरा बंद कर दे, तो थोड़ा बहुत काम कर ले, उसके बाद फिर जाते हैं। A few moments later भाई के दोस्त यार मिल गए यार, शाम भी हो चुके हैं, पता नहीं है जब भी आते हैं इसके मोबाइलों का इशू होता है या दोस्त को मिलना होता है, हमारे तो आता नहीं है ये। शाम हो चुकी है, कुछ खाते हैं, कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, इधर बहुत मशहूर कोल्ड ड्रिंक है, और चिप्स खाते हैं, चिप्स ड्रिंक पी रहे हैं फिर, हाँ इंशाल्लाह। और क्या फिर चिप्स, अजाने भी आ रही हैं यार। चलते हैं, बॉटल्स पीते हैं। कौन से बॉटल्स होते हैं नाम बताओ?
गई है, ये आ गई है, ये आ गई है। थोड़ा सा आगे, बस थोड़ा सा बस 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 बस। बोटल्स हमारी आ गई है ठंडी ठंडी ब्लूबेरी। इसकी भी ब्लूबेरी है, मेरी भी ब्लूबेरी है। हाय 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 हाय, ये चेक करो, उम्र भी ऐसे चलता है मैं जैसे ये नहीं चल रही। बच्चा तुम गलत काम करते हो ना, ये क्या कर रहे हो? देखो सारी जमीन गंदी कर दी है, बदतमीज। मेरी भी निकल रही है। मजे क्या है? मजेदार। हमने ये बोटल्स पी ली है। क्या खाते हैं? हाँ, तू हार मान ले, मेरी खैर है, मैं बाद में व्लॉग बना लूंगा। खाते हैं चिप्स आई मीन। ठीक है। टाइम लगेगा लेकिन चिप्स हमारी आ जाएगी, वो सामने बन रही है। फटाफट ले गया उमर। वो उमर भाई चिप्स ले आया, सारा खटाई है, बहुत मजे की। कैसी है? मजेदार है, गरम बहुत यार। चिप्स खा लिया है, बहुत मजे की थी और गरम भी थी, टाइम लगा है तो इसलिए कहा अभी शाम बिल्कुल हो चुकी है, नमाज शाम की फिर से रह गई है। चलते हैं यार घर, वो मुझे घर छोड़ेगा, ऊपर बजेगा अपने घर। इसका घर काफी दूर है, 15 से 20 मिनट लग जाना जाते जाते। पहुंच चुके हैं। उमर भाई को उसका मोबाइल उठा के देते जो मैंने चार्जिंग पे लगाया था, और उमर भाई का ना दोस्त भी ठहरा हुआ है ये सामने। 28% हुए। ये लो उमर भाई, ओके हो गया।